हेलो दोस्तों, मैं हूं राज यादव और आज हम एक मिक्सर की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो आइए करते हैं इस मिक्सर की अनबॉक्सिंग। तो इसको मैंने स्नैपडील से मंगाया है। ये 500 वाट की है और इसमें हमको मिला है एक जार, एक मैनुअल और एक मिक्सर और एक वारंटी कार्ड। तो ये रहा इसका बिल। ये हमको पड़ी है 1028 रुपये की। तो इसमें हमको मिला है, इसका पावर जो है वो 500 वाट का है। इसमें सिर्फ हमको एक जार मिला है और इसका मॉडल जो है वो प्लूटो है। जो जार जो है वो 1.2 लीटर का है और इसका जो ब्रांड है वो एक्टिवा है। तो आप देख सकते हैं प्राइस को। तो आइए अब इसमें देखते हैं कि मिक्सी है क्या है। वैसे मैनुअल में जो लिखा था मैंने आपको पढ़ के बता दिया। अब इसके अंदर हम देखते हैं कि हमारी किस तरह की मिक्सी है। वैसे इमेज में तो वाइट कलर की थी। अब इसमें देखते हैं किस तरह की मिक्सी होगी। तो ये मैंने इसको खोल दिया। काफ़ी अच्छी पैकिंग होती है ताकि रास्ते में कुछ गड़बड़ ना हो सके। आप देख सकते हैं। तो ये रही हमारी मिक्सी। ठीक है, तो ये वाली है शायद। ओके, तो इसको हम अब ऑन करते हैं, मीन्स खोलते हैं या ओपन करते हैं। तो ये देखिए इसका प्राइस कितना हाई दिया गया है। ये रहा इसका 1 जार का। ये रही फाइनल। तो ये रहा मेरा मिक्सर ग्राइंडर और इसके अंदर शायद जार होगा। ओके, इसको भी खोल के देख लेते हैं। तो ये चलो मिक्सी को पहले खोलते हैं, पॉलीथीन को अलग करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये किस तरह की है। ओके, तो अब आप देख सकते हैं काफ़ी लाइट कलर है। ये इसमें यहाँ पे इसके ये फ्रेश बटन दिया गया है रिफ्रेश करने के लिए। ठीक है, तो अब हम जार को देखते हैं। वाह, पॉलीथीन के अंदर। ठीक है, ये रहा जार। इस पे इस तरह से सेट कर दिया जाएगा। ओके, तो इसको इस तरह से ढक दिया जाएगा और फिर इसको हम केले का शेक बना सकते हैं, मसाले पीस सकते हैं, सारे काम कर सकते हैं। तो आइए अब इसको हम टेस्ट करते हैं। तो ये रहा हमारा बोर्ड। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।